तो इस तरीके से जो मैं टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूँ, उस टॉपिक का नाम है वैल्यूबल हार्ड रीड। ये गाइडर में दे रखा है, इसलिए हम इसको पढ़ा रहे हैं ताकि बाद में जो है लोड कम किया जा सकते हैं। अब इस चैप्टर को स्किप भी कर सकते हैं चाहे तो। बेसिक लेवल पे जो मैं कॉन्सेप्ट बताऊंगा वो चीज़ आपको याद रहनी चाहिए। मैं बता दूंगा क्या क्या चीज़ आपको याद रखनी है, वो चीज़ आपको याद रहनी चाहिए नॉर्मल लेवल पे। बाकी की काफ़ी सारी चीज़ें चर्चा होगी, आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे हो सकता है कि आप फर्स्ट ईयर के डी हो, मेरे साथ से सेकेंड थर्ड ईयर के हों, या फिर मेरे साथ मेरे संग के ही हों कुछ। तो वो सिंपल सी बात है, इस वीडियो लेक्चर को देख सकते हैं, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सिंपल सी बात है मरमर वाला टॉपिक है। इस तरीके बॉलीवुड आर्ट है, मैंने उसे मैं हार्ट साउंड और मरमर की बात करूँगा। एक तरीके से मैं थोड़ा सा इस तरीके से चैप्टर का नाम ले सकता हूँ, हार्ट साउंड एंड मरमर के बारे में बात करूँ। हार्ट साउंड के बारे में जो मैं बताऊंगा वो आपको याद रखना ही है। मरमर के बारे में याद रखें नहीं रखें कोई ऐसा सिंपल सीरियस वाली बात नहीं। वर्ल्ड और हर डिजीज में थोड़ा सा बेसिक कॉन्सेप्ट आपको पता होने चाहिए। किताब में दे रखे हैं तो आपको पता होने चाहिए, भले पूछे जाते हैं नहीं जाते हैं कि माइटर स्टीनोसिस क्या होता है, रिगेजिटेशन क्या होता है, किस प्रकार की कुछ लेवल में मरमर आया। आपको सिंपल से ज़्यादा पढ़ने में कुछ जा नहीं ना, पढ़ सकते हैं। वैसे भी सिलेबस हमारा धीरे धीरे चल रहा है, आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। रेगुलर पढ़ते हो तो आपको ज़्यादा अखरेगा नहीं ये चीज़। तो इसलिए स्टार्ट करते हैं। मेन सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ हार्ट साउंड की। हार्ट साउंड में पहले ही बता चुका हूँ S1 किसके लिए आती है। S1 आती है हमारे इसके लिए ट्राइक एस्पिड माइट्रल वाल्व के पहले वो क्या कहते हैं क्लोज की। और S2 किसके लिए आती है तरीके से, आयोटिक और पल्मोनरी वाल्व जो होते हैं उनके क्लोजन की आती है। S3 किसके लिए आती है, जो फिलिंग ऑफ वेंट्रिकल के लिए आती है, क्योंकि हमें मतलब लो पिच साउंड आती है फिलिंग ऑफ वेंट्रिकल। जब तक जो बताना सबको याद होना चाहिए। और ये S4 आती है हमारा एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन के कारण क्या आती है, इसी कारण हमको ये साउंड देखने को मिलती है। S1 S2 S3 S4 ये तीनों के तीनों चार साउंड आपको पता होने चाहिए। ये दोनों बात है, ये पता होना चाहिए लो पिच साउंड है ये तरीके से। ये एक तरीके लो पिच साउंड है तो ये पता होना चाहिए। S1 S2 S3 S4 थोड़ी बहुत मैं एक्स्ट्रा भी बताई थी जस्ट निकले को ओपनिंग स्नैप। उसकी हम जैसे अबनॉर्मलिटी होगी तब सुनाई देती है ढंग से ऐसे, लेकिन वो अबनॉर्मलिटी में सुनाई देती है। ये मैं नॉर्मल किस में दे रहा हूँ, ये इस तरीके से थोड़ा सा ही बात करना। ये वैसे ये नॉर्मल नहीं है, बस एक तरीके सुनाई दे जाती है। ये ऑलवेज पैथोलॉजिकल होती है, इसमें ध्यान रखना है। ये मैं उस कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए फर्स्ट ईयर के हिसाब से, ऑलवेज पैथोलॉजिकल रहती है। ये कॉन्सेप्ट होते हैं एक तरीके से, एक तरीके से ये फिजियोलॉजिकल भी हो सकती है। पैथोलॉजिकल क्या, पैथोलॉजिकल है एक तरीके से साउंड का तेज सुनाई देना। मैंने वैसे तो छोटे लेवल पर तो सुनाई देती है नॉर्मल केस में, इस साउंड का तेज हो जाना। तो फिजियोलॉजिकल एंड क्या हो सकता है, तरीके पैथोलॉजिकल भी हो सकता है। ये चीज कॉन्सेप्ट है जो मैं बताया था, ये तो पता होना ही चाहिए आपको। फिर एक और कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ जो भी वो भी आपको पता होना चाहिए। वो होते हैं एक तरीके से हार्ट साउंड के एरिया होते हैं। मैं बोल रहा हूँ आपको बार बार बोल रहा हूँ, हार्ट साउंड का एरिया बता रहा हूँ, ना कि मैं एक तरीके से वो एरिया बता रहा हूँ जहाँ पे वाल्व हो रहता है प्रेजेंट। तो उसमें साउंड का एरिया बता रहा हूँ, उसको याद रख से ध्यान रखना। हार्ट साउंड एरिया के बारे में बातचीत करूँ तो आपको थोड़े बहुत एरिया को पता होना चाहिए। तो इस तरीके से पहले एक एक करके वाल्व के साथ बात करते हैं एरिया की। तो इस तरीके से एयोटिक एरिया रहता है। एयोटिक एरिया क्या खासियत रहती है, मतलब एयोटिक एरिया मान के चले एयोटिक वाल्व होता है इस तरीके से। तो मैं एक तरीके से एयोटिक एरिया को मेंशन करता हूँ। एयोटिक एरिया रहता है तो एक चीज़ आप ये समझ जाएं, एकमात्र जो होता है एयोटिक एरिया वो तेरे राइट साइड में रहता है। ये एकमात्र राइट साइड में रहता है, बाकी सारे के सारे रहते हैं वो तेरे लेफ्ट साइड में रहते हैं। तो राइट साइड में सेंटर इंटर कोस्टल स्पेस में रहता है ये चीज़। और वाल्व किस जगह होता है इस तरीके से ये भी पता होना चाहिए। कुछ सिंपल सी बात है, ये तो मैंने बता दिया कौन सा एरिया है। बाकी सिंपल सी बात है, वाल्व किस जगह रहता है। तो ये वाल्व तो थोड़ा सा नीचे की साइड रहता है, तरीके से थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस के आसपास रहता है। तो इस तरीके से आयोटिक एरिया की साउंड कह रहा हूँ मैं, मेन मतलब है साउंड से मतलब है मेन। वाल्व की लोकेशन इधर
वाल्व लोकेशन ही बता देता हूँ, वाल्व लोकेशन बता देता हूँ। वाल्व लोकेशन रहती है हमारी एक तरीके से, क्या कहते हैं, राइट साइड में थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस। ये तो साउंड और एक तरीके से जो वाल्व लोकेशन है उसमें एक तरीके से अंतर है थोड़ा सा, ये पता होना चाहिए आपको। फिर उसके अलावा हम बात करें चलो पल्मोनरी वाले एरिया की। पल्मोनरी तो मैंने बताया, इसके अलावा सारे लेफ्ट हैंड में इंक्लूडेड है। तो लेफ्ट साइड में कौन सा स्पेस रहता है हमारा, लेफ्ट साइड में बात करें सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस ही रहता है, यानी बगल, जस्ट बगल में ही है। लोकेशन कहाँ रहती है, लोकेशन भी इसकी मतलब जैसे थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस के आसपास ही रहती है, यानी कि ये तो बिल्कुल ही अगल बगल में ही है लेफ्ट हैंड में। ये चीज़ आप समझ गए। फिर उसके अलावा और मैं बताऊँ तो इतनी माइट्रल एरिया की बात हो रही थी। माइट्रल वाल्व या माइट्रल एरिया कौन सा रहता है, माइट्रल वाल्व में तो ये चीज़ ध्यान रखना, इसका सही याद रखना, माइट्रल एरिया जो साउंड के रूप में रहता है वो रहता है फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में, यानी कि तरह से एपेक्स को ओवरलैप भी कर सकता है, एपेक्स बीट को। एपेक्स वाला एरिया जो होता है वहाँ पे एक तरह से माइट्रल वाल्व की साउंड होती है, वो सुनाई देती है। वैसे माइट्रल वाल्व कौन सी जगह रहता है हमारा, इस तरीके से वो रहता है हमारा, इस तरीके से थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस में रहता है, लेफ्ट साइड में। ट्राइकस्पिड एरिया की बात करी जाए, उसके साउंड कौन सी जगह आती है, तो थर्ड इंटरकोस्टल एरिया की साउंड जो आती है वो इस तरीके से आती है हमारे, थर्ड कोस्टल एरिया की साउंड आती है इस तरीके से, वो फोर्थ इंटरकोस्टल, वो इस तरीके से मतलब फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में आती है। और कौन सी साइड रहता है, लेफ्ट साइड में ही है। इस तरीके से मैंने चर्चा कर दी, यानी कि जिसमें आर्यभा को पता होना चाहिए कि कौन कौन सी साउंड कहाँ कहाँ देखने को मिल सकती है। ट्राइकस्पिड एरिया की बात की जाए तो वो फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में देखने को मिलेगा। पल्मोनरी को और वो क्या कहते हैं, आयोटिक बताया तो सेकंड इंटरकोस्टल में थे, और माइट्रल तो फिफ्थ इंटरकोस्टल तक पहुंच गया मामला उसका। तो ये तरीके से ये जानकारी आपको पता होनी चाहिए, सिंपल सी बात है। आगे बढ़ते हैं। तो अब मैं एक तरीके से कार्डिक साइकिल के हिसाब से थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ, कौन कौन से हार्ट साउंड की इतनी कहाँ कहाँ मिल सकती है। तो मैंने जैसे ओपनिंग स्नैप और इजेक्शन क्लिक की चर्चा करी थी, उसके बारे में थोड़ा सा बताया था। S1 से स्टार्ट हो रहा था, यानी कि एक तरीके से माइट्रल वाल, और वो क्या कहते हैं तरीके से कौन से वाल था ना, ट्राइकस्पिड वाल क्लोजर हो गए, जिसके कारण का हमारा सिस्टोल स्टार्ट हो गया। तो सिस्टोल है, सिस्टोल में ज़्यादा कहते हैं इंजेक्शन फेज आता है। इजेक्शन क्लिक किसके लिए आता है एक तरीके से, इजेक्शन, इजेक्शन जो फेज होता है इस तरीके से, वो इजेक्शन किसके लिए आता है, इस तरीके से जो आता है वो तरीके से आयोटिक और परमोली वाल ओपनिंग के लिए आता था। इजेक्शन के इसी के लिए तो आता था। तो इसलिए क्या है कि ये साउंड इंक्रीज कब मिलेगी इस तरीके से, इजेक्शन क्लिक वाली इंक्रीज कब मिलेगी, तो वो सिंपल सी बात है, आयोटिक स्टीनोसिस या हुआ या पल्मोनरी स्टीनोसिस हुआ तो देखने को मिल सकती है, सिंपल सी बात है। कोई ऐसा जानने की वाली बात तो फैट है नहीं है ना इसमें, सिंपल सी बात है। हमारे इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर किसमें मिल सकती है एक तरीके से, ये चीज़ है। तो इसलिए पल्मोनरी स्टीनोसिस में देखने को मिल सकती है, या आयोटिक स्टीनोसिस में देखने को मिल सकती है, दोनों जगह क्या क्या देखने को मिल सकता है इस तरीके से, हमें इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर है वो देखने को मिल सकती है आयोटिक स्टीनोसिस पल्मोनरी स्टीनोसिस में। अब पहला पूरा सुन लीजिएगा, अब समझेंगे कि आयोटिक स्टीनोसिस पल्मोनरी स्टीनोसिस आप कन्फ्यूज हो रहे होंगे। पहले मैं ज़्यादा डिस्क्राइब कर देता हूँ। इजेक्शन क्लिक के अलावा जस्ट बाद मैंने बताया था कि जो क्या के तरीके से उसके संगी मान के चलो बल जो होता है तरीके से, जो माइट्रल वाल्व का ऊपर की साइड है, तो यदि मान के चलो बल जाए वो ऊपर की साइड, ज़्यादा ऊपर की साइड चला जाए तो क्या देखने को मिलेगा, तो इसमें बात कर चाहे तो वो देखते मिलेगा हमको मिड सिस्टोलिक मरमर। तो एक तरीके से क्या करूँगा, मिड सिस्टोलिक में आ गए हम, तो मिड सिस्टोलिक मरमर देखने को मिलेगी। इसी सिया सिया जब भी जहाँ दिखने को मिल जाए मिड सिस्टोलिक मरमर, वहाँ आ जाएगा हमारा माइट्रल वाल्व प्रोलेप्स। इस तरीके से बल्ज से रिलेटेड है, ये एक तरीके से बात कर ले
तो इसके बाद हमारा S2 आ जाता है, जिसमें क्या होगा इस तरीके से जो आयोटिक पल्मोनरी वाल्व है वो ओपनिंग हो रही है। इससे पता ये इनका भी पता लगा सकते हैं S1 S2। सिंपल सी बात है, इनकी लाउड होने सॉफ्ट होने इनका भी, उसके बारे में भी चर्चा करूँगा अभी। तो उसके अलावा S2 की बात कहाँ जाते हैं हम, सिंपल सी बात है जो S2 की बात सिंपल सी बात है हमने बात करी थी कि S2 में जैसे क्या हुआ इस तरीके से, जैसे यहाँ पे क्या बंद हुआ था हमारा इस तरीके से माइट्रस में, इसमें क्या हुआ था इस तरीके से आयोटिक पल्मोनरी वाल्व ओपनिंग बंद हुई थी। सिंपल सी बात है, इसमें क्या खुलेगा तो माइट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व खुलेंगे, तो माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व की ओपनिंग हो गई, ट्राइकस्पिड की ओपनिंग होगी, क्या होगा इससे ओपनिंग स्नैप कह देते हैं इसे। ओपनिंग स्नैप किस में लाउड मिल सकता है, सिंपल सी बात है वो माइट्रोस्टीनोसिस में लाउड मिल सकता है। सीधी सी बात है, माइट्रोस्टीनोसिस में बात करके चलो, ये ट्राइकस्पिड स्टीनोसिस में बात करके चलो, तो हर जगह लाउड मिल सकता है ना। ट्राइकस्पिड स्टीनोसिस में भी लाउड मिल सकता है, क्या मिल सकता है लाउड हमारा इस तरीके से, जो हमारा क्या कहते हैं एक तरीके से जो ओपनिंग स्नैप है, ट्राइकस्पिड मिल सकता है, मेसोस्टोलिक मिल सकता है। ट्राइकस्पिड की बात करके चलें, इसमें थोड़ा सा लेट मिल सकता है हमको, क्योंकि सिंपल सी बात है पल्मोनरी को S2 की स्प्लिटिंग बताऊंगा तो मैं बताऊंगा कि इसमें A2 P2 से अलग हो जाते हैं, तो इसलिए थोड़ा सा लेट मिलता है, तो इसलिए हम इसको थोड़ा सा इस तरीके से माइट्रल स्टेनोसिस में काउंट करते हैं। बाकी आपके लेवल में माइट्रल स्टेनोसिस ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस थोड़ा सा दोनों ही देख सकते हैं, क्योंकि सिंपल सी बात है इसमें ओपनिंग के साथ संबंध है। फिर मैं बात करें चलो, फिर क्या आती है हमारी S3 रैपिड फिलिंग। तो इसमें सिंपल देता है S3 हमको कब ज़्यादा काउंट मिलेगी इस तरीके से, जब क्या एक तरीके से जो हमारी डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी हुई, इस तरीके से क्या हो गया, जैसे डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी हुई, या फिर क्या होगा एक तरीके से लेफ्ट वेंट्रिकुलर एनलार्जमेंट हो गया, जिसके कारण क्या कि स्पेस ज़्यादा हो गया भरने के लिए, तो भरने के लिए स्पेस ज़्यादा आ गया, तो सिंपल सी बात है ज़्यादा स्पेस अगर ज़्यादा ब्लड जा रहा है इस तरीके से, तो उसी के लिए ब्लड भरने की आवाज़ भी ज़्यादा तेज आएगी ना। इसलिए इसको कारण क्या मिलता है, ये तो थोड़ी सी फिजियोलॉजिकल फाइंडिंग रहती है इस तरीके से हमारी। उसके अलावा फिर एक तरीके से जो प्रॉपर पैथोलॉजी की बात करें, वैसे होने को तो ये भी पैथोलॉजी है तरीके से, लेकिन क्या है कि इस तरीके से मतलब ये क्या कि ये चीज़ें हमको उसमें भी देखने को मिलती है ना, लेफ्ट वेंट्रिकुलर प्रेगनेंसी में भी देखने को मिल जाता है थोड़ा सा। यहाँ पे मैंने बताया था अकोमोडेशन, मैंने बताया था जो क्या कहते हैं कि मैंने जब चैप्टर पढ़ाया था कौन सा था एक्सपीरियंस, तो उसमें भी मैंने बताया था कि इसकी क्या हाइपरट्रॉफी मिलती है लेफ्ट वेंट्रिकल वगैरह की, तो इसलिए उसमें भी मैंने बताया था। तो ये चीज़ तो है। फिर मेन उसमें दो चीज़ आते हैं पैथोलॉजिकल रूप से, तो आते हैं हमारे पेरिकार्डियल नोक। पेरिकार्डियल नोक किस में देखने को मिलती है, एक तरीके से बोलती है हमें कंस्ट्रिक्टिव पेरिकार्डाइटिस देखने को मिलती है। कंस्ट्रिक्टिव पेरिकार्डाइटिस में क्यों हमें देखने को मिलती है, जो हमारे जैसे क्या कि उसमें आसपास जो आर्टरी के आसपास जैसे पेरिकार्डियम होती है, उसमें क्या है कि कैल्सिफिकेशन हो जाता है, जिसके कारण क्या है कि जब डायस्टोल में सिंपल सी बात है जो वेंट्रिकल में एक्सपेंड करेगा, तो सिंपल से भरने का काम हो रहा है इसमें, तो सिंपल सी बात है एक्सपेंड करेगा, तो वो क्या है वॉल्व है जो कार्डियक की, वो टकराती है हमारे कैल्सीफाइड जो तरीके वॉल होते हैं तरीके पेरिकार्डियम की, उससे बहुत से टकराती है, जिसके कारण क्या होता है तरीके से साउंड क्रिएट होती है, जिसे हम पेरिकार्डियल नॉक कहते हैं। उसके अलावा बात करके चलें, जो हमारी साउंड रहती है दूसरी जो क्या कहते हैं एट्रियल मिक्सोमा में साउंड क्रिएट होती है, जैसे ट्यूमर पल्प साउंड भी कहते हैं। तो ये किसमें आती है, एट्रियल मिक्सोमा। एट्रियल मिक्सोमा का मतलब है कि एट्रिया में ट्यूमर क्रिएट हो गया। अब सिंपल सी बात है, एट्रिया में ट्यूमर क्रिएट होगा, एट्रिया से ब्लड जा रहा है, तो सिंपल सी बात है जाते जाते वाल से टकराएगा, टर्न करेगा, कि सिंपल सी बात है एट्रिया है, एक तरीके से एट्रिया में ट्यूमर था, एक तरीके से वाल्व है हमारा, तो वाल्व में इस तरीके से ये एक तरीके से फ्लो हो रहा है, इस तरीके अंदर इधर, तो टकरा के फिर साउंड क्रिएट करेगा ना। अब ये किस में भी हो रहा है, कौन सी फेज में हो रहा है, फिलिंग वाली फेज में हो रहा है, इसलिए इसे कहते हैं ट्यूमर पल्प साउंड। दोनों चीज़ों को आपको बताने की आप समझ चुके हैं तरीके से। अब S4 आती है, S4 इतनी कुछ कंडीशन आर्टिस्टिनोसिस में देखने को मिल जाती है, रेस्पेक्टिवली बात कर लेंगे उसकी। तो H4 ऐसे हमारा एक तरीके कार्डियक साइकिल है, वो लगभग खत्म हो चुका है। जनरल ओवरव्यू हमने दे दिया इसके बारे में, टेप के हिसाब से मैं बताता रहता हूँ अभी।